हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ये है एलजी फ्रिज का टाइमर। जो एलजी फ्रिज होता है उसका ये टाइमर है और इसकी मार्केट में रिटेल प्राइस रहेगी 250 से लेकर 300 तक। उससे ज़्यादा इसकी रिटेल प्राइस नहीं रहेगी। और मैंने ये चैनल बनाया है कि मैं ऐसी फ्रिज वॉशिंग मशीन के हर एक पार्ट्स की रिटेल प्राइस आप लोगों को बता सकूं। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। ऐसी जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें प्लीज़।